बार बार सूखी खांसी के ठसके आने पर 50 ग्राम कुचला हुआ धनिया 500 ग्राम जल में रात्रि में भिगोकर प्रातः अग्नि पर पकाकर चौथाई कर लें। कपरछन करके 250 ग्राम देसी खंड मिलाकर चाशनी बनाएं। बाद में इस धनिया के शरबत में 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2-3 बार आवश्यकता अनुसार लें। इसे कुछ काल तक नियमित सेवन करने से खांसी ढीली हो जाएगी तथा बलगम निकल जाएगा। वंदे मातरम।